वेलकम टू हेल्दी हो। मैं डॉक्टर राहुल वर्मा, मैं एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ। आज हम बात करेंगे टीथ ग्राइंडिंग के बारे में, ब्रक्सिज्म के बारे में, या फिर जिसको हम हिंदी में कहते हैं दांत किटकिटाना। हमारे यहाँ एक मिसकंसेप्शन है कि दांत किटकिटाना मतलब कि बच्चे के पेट में कीड़े हो गए हैं जिसकी वजह से, जबकि ऐसा नहीं है। कीड़ों की दवाई तो वैसे भी हमें हर 6-6 महीने में देनी होती है, वो आप अपना रेगुलर देते रहिए। बट दांत किटकिटाने का सबसे मेजर रीज़न रहता है बिहेवियरल इश्यूज़, या बच्चे के माइंड में किसी भी चीज़ को लेके स्ट्रेस होता है तो ये चीज़ें बढ़ती हैं। तो स्ट्रेस, एंग्जाइटी, टेंशन, इन चीज़ों के चलते बच्चा जब गहरी नींद में सो रहा होता है, जो दिन भर उसकी एक्टिविटीज़ होती हैं या वो जब होती हैं, वो इस चीज़ से प्रेजेंट करती हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो है उसके लिए, ट्रीटमेंट के लिए, वो है कि हम कितने अच्छे से उससे बात कर रहे हैं, कितना बच्चे से हम रेगुलर कम्युनिकेट करते हैं। उससे आप जितना खुल के बात करेंगे, वो धीरे धीरे बच्चा आपसे खुलेगा और अपनी एंग्जाइटी बता पाएगा। कई बार बच्चों को खुद भी रियलाइज़ नहीं होता। जैसे फॉर एग्जांपल, आपके दादा दादी आपके साथ रहते थे, 6 महीने तक साथ रहे, अचानक से उनको कहीं जाना पड़ा, वो चले गए, 2 महीने से नहीं है, तो कई बार बच्चा अननोइंगली, सबकॉन्शियसली उन चीज़ों को मिस करने लगता है और उसकी वजह से भी बच्चे में ये सारे लक्षण आने लगते हैं। सो इन सब के चलते ये सारी चीज़ें ज़्यादा होती हैं, टीथ ग्राइंडिंग। और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है हम कितना अच्छे से बच्चे को कंफर्ट कर रहे हैं। सोते टाइम हम कितना क्वालिटी टाइम बच्चे के साथ, अगर हम साथ में स्पेंड कर रहे हैं, स्लीप अच्छे से हो रही है, डाइट अच्छे से हो रही है, तो जितना उसका माइंड और बॉडी रिलैक्स रहेगा, उतना टीथ ग्राइंडिंग अपने आप धीरे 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 करके चला जाएगा। एक चैलेंज जो आता है वो कई बार कि अगर टीथ ग्राइंडिंग एक लेवल से ज़्यादा चला गया तो डेंटल चेंजेस भी आने लगते हैं बॉडी में, तो उसके लिए भी ध्यान रखना होगा। तो बहुत रेयरली कई बार हमें माउथ गार्ड या कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, पर वो सारी चीज़ें हम डॉक्टरी सलाह के बात करेंगे। आपको मेन चीज़ करना है कि बच्चे को काम और कूल और रिलैक्स रखना है। जितना बच्चा कंफर्टेबल रहेगा, बच्चा माइंड उसका स्ट्रेस फ्री रहेगा, तो ये टीथ ग्राइंडिंग या दांत किटकिटाना अपने आप कम हो जाएगा। हमें ये लगता है कि बच्चा है, इसको कहाँ टेंशन होगा, इसको कहाँ स्ट्रेस होगा, ये बहुत गलत है। बच्चों में वो सारी भावनाएं, सारे इमोशंस हैं जो आपके अंदर हैं। जितना हम उनको रिस्पेक्ट करेंगे, वो बच्चे उतना ही जल्दी ही इस चीज़ से ऊपर आ पाएंगे।